ये ACSR कंडक्टर है, इसमें ये 4 mm का वायर है, स्टील वायर जो होता है, और ये ACSR वायर कंडक्टर हो गया, जिसे रेबिट बोल देते हैं। ये अपनी ACSR मशीन है, ये इधर लगी हुई है, और ये लगभग 5 मीटर का वायर है, 5 मीटर लंबा। इसको मैं निकाल के दिखाता हूँ अपनी ACSR में कैसे निकलता है, कितनी जल्दी निकलता है और कितनी फिनिशिंग के साथ में माल को निकाल के देता है। मशीन को चालू करते हैं, देखिए कैसे काम करती है। ये निकल गया एल्युमिनियम, 5 मीटर का वायर है ये पूरा, और कितनी स्पीड से निकला है ये आप देख सकते हो। ये कम से भी कम आप अगर इसकी प्रोडक्शन लेना चाहो तो लगभग आपकी 1 टन के आसपास में 8 घंटे में प्रोडक्शन इसकी आ जाएगी वायर। तो ये ACSR है, ये 4 रूलों में मशीन है। इसमें हमारे पास 2 रूले में भी होती है और 4 रूले में भी होती है, जैसी जिसके हिसाब से खिंचाई चाहिए। तो अगर किसी को ACSR की रिक्वायरमेंट है तो प्लीज़ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद। और उधर भी ले आराम है।